ये रहा हमारा ठाकुर हीटर को कैसे कट करना है बताइए। देखो ये तो हीटर है। थोड़ा आदमी तो फ्री में डाल लेते हैं, थोड़ा आदमी का सामान डाल लेते हैं, उनको बहुत समझ नहीं आता। ये हीटर को ऐसा सीधा कर देना, सीधा कर ले वो थोड़ी सी देर सीधा करने में टाइम पड़ेगी तुम्हारे ऊपर, कट करने में टाइम नहीं पड़ेगी। तुम्हारे बेरिंग निकलेंगी बारीक, और बाकी सब मट्टी निकलेंगी। तुम्हारा दिखाऊंगा, नहीं ले। थोड़ा आदमी इसको टुकड़े कर को ऊपर से पीटना पड़ता है, बोलते हैं दबा के, ऐसा नहीं है सब इजी। बहुत जल्दी सिंपल और बहुत जल्दी से जल्दी निकल जाता। एकदम इजी मेथड पे आराम से कट हो जाएगा। बस हो गया। देखो सब मट्टी निकलेंगी, इसमें बारीक बेरिंग निकलेगी। इसके अंदर का डस्ट निकल गया। देखो ये निकल गई बेरिंग तुम्हारी। खत्म, मेरा काम खत्म होगा ख़त्म। उसको फोल्ड कर देना, उसी रखना। फोल्ड कर देना इसको, सीधा कैसे रखेंगे बस जाना दुकान कांटा करना। इसमें तार निकलने का है क्या क्या। बस तो देख लिया ना फ्रेंड्स, हीटर कितनी आसानी से निकल गया। इसके अंदर का डस्ट और आयरन स्प्रिंग सब कुछ निकल गया। तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर करना ना भूलें, और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू वेरी मच।